फ्रेंड ये गाड़ी से आवाज़ आ रही थी व्हील से, ये देखो आप रूटर में कितनी ज़्यादा एक लाइन बन गई है। तो जब हमने डेस्क की खोल के देखी तो डेस्क में ये मोटा सा कचरा लगा हमें। जब हम कचरा निकालने लगे तो डेस्क टूट गई अंदर से। तो अंदर देखा, जब टूटी डेस्क तो देखा ये बोल्ट निकला है इसमें। 5 नंबर एलगी वाला ये बोल्ट है, मैंने ज़िंदगी में पहली बार देखा है। आप भी कमेंट करके देखना आपके साथ ऐसा केस कभी आया डेस्क में। छोटे मोटे कचरे तो बहुत बार देखिए डेस्क में आते, वो तो नॉर्मल बात है, बट ये 5 नंबर का पूरा बोल्ट ही कंपनी ने डिस्क में दे दिया, लेदर में दे दिया। बुश कंपनी की ये डिस्क है। तो आप ही कमेंट करके बताना ये कंपनी की गलती है ना, बाकी क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये कस्टमर ने नई डिस्क पवाई थी कहीं से, तो ये आवाज़ आना तब से शुरू हो गई है।